The testis anatomy. The testes are situated outside the abdominal cavity within a pouch called scrotum. तो पहले abdomen होता क्या है? It is the body's space between the thorax, that is the chest, and the pelvis. ठीक है? The diaphragm forms the upper surface of the abdomen. At the level of the pelvic bones, the abdomen ends and the pelvis begins. ठीक है? तो ऊपर chest हो गया, नीचे हो गया the pelvis region. Clear है क्या? ये देखिए, ये हो गया abdominal cavity. ऊपर में हो गया ये chest, thoracic cavity और नीचे में हो गया pelvis cavity. Clear है क्या? Sorry. यहाँ पे भी दिख रहा है हम लोग को. Abdominal organs in situ. ऊपर में हो गया ये chest, नीचे में ये pelvis. ठीक है? ये पूरा पेल्विक गर्डल होता है ना, यस और नो? और बीच में जो है ये सारा कुछ क्या है, दीज आर दी एब्डोमिनल ऑर्गन्स. क्लियर है क्या? यस और नो? यस और नो? दिस इज है ना, चार क्वाड्रेंट में हम लोग एब्डोमेन को भी जो है कैटेगराइज करते हैं. ठीक है, अब ये लिख लीजिए, व्हाट इज एब्डोमेन? नाउ The testes are situated outside the abdominal cavity within a pouch called the scrotum. ठीक है, this is the external view of the scrotum. ठीक है, muscle layer and you know, अलग different tissues are there. So what is scrotum? It is the thin external sac of skin containing the testicles. Clear है क्या? The scrotum helps in maintaining the low temperature of the testis, that is 2 to 2.5 degrees centigrade lower than the normal internal body temperature, which is necessary for spermatogenesis. So there is a reason, कारण है कि why the testis is situated outside the body, because spermatogenesis जो है वो 2 से 2.5 degree centigrade लोअर में स्पर्म्स का जेनरेशन होता है. क्लियर है क्या? सो देयरफॉर दे आर यू नो लाइक आउट है ना, देयरफॉर दे आर आउटसाइड द बॉडी, क्योंकि बॉडी इज वार्मर. ओके, नाउ देयर इज अ मसल व्हिच इज नोन एज क्रेमास्टर. The muscle of the spermatic cord by which the testicle can be partially raised, the cremaster muscle lowers and raises the testis in order to control its temperature. When a man enters an environment with a colder temperature, the muscle causes the testis to move against the body. ठीक है, तो इसमें है ना, testis में there is, ये दिख रहा है क्या, क्रेमास्टर मसल्स. क्रेमास्टर मसल्स के कारण जो है यू नो टेस्टिस दे आर लाइक समटाइम्स लोअर्ड एंड समटाइम्स दे आर रेज्ड, सो दैट द टेम्परेचर इज मेंटेन्ड. क्लियर है क्या? यस और नो? ठीक है, लिख लीजिए इसको. ठीक है, तो ये दिख रहा है क्रेमास्टर मसल है, ये दिख रहा है क्या? यस और नो? In adult, each testis is oval in shape with a length of about 4 to 5 centimeter and a width of about 2 to 3 centimeter. ठीक है, oval shape दिख रहा है, and this is the dimension. 4 to 5 centimeter is the length and 2 to 2.5 and 2 to 3 centimeter is the width. Clear है? The testis is covered by a dense covering. Each testis is about 250 compartments called the testicular lobules. दिख रहे क्या testicular lobules? दिख रहे क्या? कितना रहता है? 250 compartments. And these testicular lobules contain seminiferous tubules. ये दिख रहे क्या seminiferous tubule? ये इसके अंदर रहता है. Clear है क्या? Yes or no? Clear है? ठीक है, so these are the testicular lobules. Each lobule contains 1 to 3 highly coiled seminiferous tubules in which the sperms are produced. And now these sperms are produced in the seminiferous tubules, which are inside the testicular
lobules. Each seminiferous tubule is lined on its inside by two types of cells, which are called the male germ cells, that is the spermatogonia and the Sertoli cells. तो यहाँ पे देखिए, ये बड़ा बड़ा सेल दिख रहा है आपको. These are Sertoli cells and these are spermatogonia. Clear है? Spermatogonium, okay? And these are big cells. ये दिख रहा है क्या? ये बड़ा, ये सेल है which is Sertoli cell. Clear है क्या? Yes or no? यहाँ पे दिख रहा है एकदम क्लियरली, Sertoli cell बड़ा सा और ये छोटा छोटा स्पर्मेटोगोनी है. कोई दिक्कत? ये बड़ा वाला सेल देखिए Sertoli cell और ये छोटा छोटा स्पर्मेटोगोनी है. क्लियर है क्या? यस और नो? ये किसके अंदर है? सेमिनिफरस ट्यूब्यूल के अंदर है. ठीक है, यहां भी दिख रहा है बड़ा बड़ा सेल्स ऑफ Sertoli, स्पर्मेटोगोनिया स्मॉल स्मॉल न्यूमरस सेल्स. क्लियर है क्या? ये सर, कोई दिक्कत? ठीक है, Sertoli सेल बड़ा बड़ा है, फिर छोटा छोटा स्पर्मेटोगोनिया. द मेल जर्म सेल्स अंडरगो मियोटिक डिविजन्स फाइनली लीडिंग टू द स्पर्म फॉर्मेशन, वाइल Sertoli सेल्स प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द जर्म सेल. तो मेल जर्म सेल्स कौन सा है? स्पर्मेटोगोनिया. क्लियर है क्या? यस और नो? कौन सा है? स्पर्मेटोगोनिया. एंड दे अंडरगो मियोटिक डिवीजन. क्लियर है क्या? यस और नो? तो देखिए ध्यान से, स्पर्मेटोगोनियल स्टेम सेल विच इज डिप्लॉयड, दिस गिव्स राइज टू स्पर्मेटोगोनियम विच इज डिप्लॉयड. फिर अब ये मियोसिस करके ये बना देता है जो है स्पर्मेटोसाइट, और ये मैच्योर होकर के स्पर्म फॉर्म हो जाता है. क्लियर है क्या? यहां पे भी दिख रहे हैं हम लोग, ओके, स्पर्मेटोगोनियम, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, एंड दीज आर द स्पर्मेटिड्स, एंड है ना, उसके बाद फिर टेल भी डेवलप हो जाता है. तो ये स्पर्मेटोज हुआ, दैट इज मैच्योर स्पर्म्स. क्लियर है? यहां पे भी दिख रहे हैं क्या? क्लियर है? ठीक है. एंड दी Sertoli सेल्स, व्हाट दे डू इज दे प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द जर्म सेल्स. अब देखिए ये ध्यान से, ये Sertoli सेल है बड़ा सा, यस और नो? अब इससे ये भी सेल्स जुड़ा हुआ है, और ये देखिए स्पर्म जो है ना वो भी जुड़ा हुआ है. क्लियर है क्या? तो ये क्या करता है? ये खाना प्रोवाइड करता है दोनों को, ठीक है ना, स्पर्मेटोगोनिया को भी और खास करके स्पर्म सेल्स को भी. क्लियर है क्या? यस और नो? ऐसा लाइक प्रतीत होगा कि जो Sertoli सेल्स हैं इसमें देखिए ध्यान से, जो स्पर्म है ना अपना हेड है ना, अपना हेड को लाइक यू नो, अपना हेड को टच कर रहा है, दिख रहा है क्या? और वो किस लिए कर रहा है? ताकि वो न्यूट्रिशन ले रहा है. यस और नो? ठीक है, ये वाला डायग्राम हमको लगता है बना लीजिए आप. ठीक है, तो ये है Sertoli सेल्स. दिस Sertoli सेल्स आर एक्चुअली देयर फॉर मैच्योरेशन ऑफ द, है ना, ओके. द मेल जर्म सेल्स अंडरगो मियोटिक डिविजन्स फाइनली लीडिंग टू द स्पर्म फॉर्मेशन, वेल Sertoli सेल्स प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द जर्म सेल्स. ठीक है, ये हम लोग देख लिए थे. अब देखिए कैसे ये करता है मियोसिस. ठीक है, ये हमको समझ में आना चाहिए. ठीक है, ये देखिए, दिस इज स्पर्मेटोगोनियम. क्लियर है क्या? स्पर्मेटोगोनियम से बना 1 डिग्री स्पर्मेटोसाइट. ठीक है, अब जो है ये फिर 2 डिग्री स्पर्मेटोसाइट बना, और ये अभी तक क्या है? 2n ही है,
और उसके बाद बनता है स्पर्मेटिड, दिख रहा है क्या स्पर्मेटिड? स्पर्मेटिड में टेल नहीं होता है, हैप्लॉइड है लेकिन टेल नहीं है, और फिर वो बनता है स्पर्म सेल, क्लियर है क्या? विच इज मैच्योर स्पर्म सेल, कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं। तो इसमें देख रहे हैं क्योंकि ये डिप्लॉइड से हैप्लॉइड बनेगा, यहाँ पे मेल गैमीट फॉर्मेशन होना है, तो इसका मतलब कि 100% मियोसिस तो होना ही होना है, क्लियर है क्या? लेकिन इसमें आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है ना, कि 1 डिग्री स्पर्मेटोसाइट क्या होता है, 2 डिग्री क्या होता है, और स्पर्मेटिड क्या होता है, क्लियर है क्या ये? सुनो, ये आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। सो एनीवे, दिस इज अ सर्टोली सेल, ठीक है, एंड फंक्शन ऑफ सर्टोली सेल प्रोवाइड्स मैकेनिकल सपोर्ट फॉर ग्रोइंग गैमेट, प्रोवाइड न्यूट्रिशन सपोर्ट फॉर ग्रोइंग गैमेट्स, है ना, ये सपोर्टिव फंक्शन। स्पर्मियोजेनेसिस का फंक्शन है कन्वर्ट्स स्पर्मेटिड्स टू स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटिड याद है, बिना पूंछ वाला, दिख रहा है क्या? यस और नो, यस और नो, ठीक है ना। और इसको स्पर्मेटोजोआ बनाते हैं, एंड मैकेनिज्म बाय रिमूवल ऑफ एक्सेस साइटोप्लाज्म। स्पर्मिएशन मींस रिलीज ऑफ स्पर्म्स फ्रॉम द सर्टोली सेल्स टू द ल्यूमेन ऑफ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स अंडर द इफेक्ट ऑफ ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, वो आगे आएगा, क्लियर है क्या? तो एक्चुअली क्या होता है कि देखिए ध्यान से, ये यहां पे हो रहा है, इधर से मियोसिस हो रहा है, क्लियर है क्या? ये स्पर्मेटोगोनियम है, दिख रहा है क्या? 2n है ये, इधर से मियोसिस हो रहा है, यस और नो? इधर से मियोसिस हो रहा है, और मियोसिस होते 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 यहां पे आ गया, ठीक है ना। अब ये जो है सर्टोली सेल से खाना पीना लेगा, मैच्योर होगा, क्लियर है क्या? ठीक है, तो स्पर्मेटिड से ये बनेगा स्पर्मेटोजोआ, और फिर स्पर्मेटोजोआ से फिर ये रिलीज हो जाएगा ल्यूमेन में। ल्यूमेन का मतलब क्या है? कैविटी, क्लियर है क्या? जैसे कि ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो हो रहा है ना, तो ब्लड फ्लोज इन द ल्यूमेन ऑफ द ब्लड वेसल, आगे समझ में? ल्यूमेन का मतलब कैविटी है, ठीक है। अब आ जाइए वापस, ठीक है, ये देखिए ध्यान से, दीज आर द जर्मिनल एपिथीलियल सेल्स, इससे बना स्पर्मेटोगोनियम, फिर बना प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, अर्ली स्पर्मेटिड, और ये अब स्पर्मेटिड जो है स्पर्म में कन्वर्ट हो रहा है, क्लियर है क्या? ये पूरा बड़ा सा ये सेल कौन सा है? सर्टोली सेल। कोई दिक्कत? द मेल जर्म सेल्स अंडरगो मियोटिक डिविजन्स फाइनली लीडिंग टू द स्पर्म फॉर्मेशन व्हाइल सर्टोली सेल प्रोवाइड, ठीक है, प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द जर्म सेल्स, क्लियर है। यहां पे भी देखिए, दिख रहा है ना, ये मोटा मोटा ये सर्टोली सेल है, दिख रहा है क्या? और यहाँ पे स्पर्मेटोगोनिया ये ऐसे ऐसे करके मियोसिस करके यहाँ पे आता है, इसी में लगा हुआ रहता है, उसके बाद फिर फाइनली जब मैच्योर होता है तब फिर स्पर्म निकलता है, क्लियर है क्या? यस और नो? यस और नो, ठीक है। अब यहाँ पे भी देखिए, है ना, ये डायग्राम भी बहुत अच्छा डायग्राम है, ठीक है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है, ठीक है ना। अब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर हम एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को काट करके इसका क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, दिख रहा है क्या? अरे यस और नो, तो इसके अंदर दिख रहा है। अब इसको थोड़ा जूम करके हम लोग देखें तो क्या देखें कि भैया सर्टोली सेल है, सर्टोली सेल में सारा स्पर्म्स जो है लगा हुआ है क्योंकि वो मैच्योर हो रहा है वहां पे। अच्छा, अब सर्टोली सेल में क्या है, ये डिप्लॉइड था, फिर जो है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बना, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना, फिर स्पर्मेटिड बना, फिर स्पर्मेटोजोआ बना गया, क्लियर है क्या है सर? ठीक है, कोई दिक्कत, कोई टेंशन नहीं है। हम आप लोग को ये डायग्राम ड्रॉ करना है, हाँ, सेम नहीं है, हाँ हैप्लॉइड है लेकिन थोड़ा समय के बाद टेल डेवलप होता है, क्या है, किसमें किसमें डिफरेंस पूछिए, ये और ये, इसमें तो बहुत डिफरेंस है, ये तो 2n है भैया, ये तो n है, ये बीच का वो हम लोग मियोसिस में पढ़े हैं ना, प्रोफेज,
एनाफेज, टेलोफेज, सब तो ये सब हो रहा है अभी। मियोसिस वन के एंड में ये है, मियोसिस टू के एंड में ये है। क्लियर है क्या? ऐसे में सब हो रहा है ना? क्लियर है? लिख लीजिए।